नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार। आज बात करूंगा सीआरपीएफ की, जो कि सीआरपीएफ में एचसीएम की जो वैकेंसी आई थी उसके टाइपिंग टेस्ट जारी हैं। और सीआरपीएफ ने सेकंड लिस्ट भी टाइपिंग के लिए जारी कर दी है और कैंडिडेट बुलाए हैं। मतलब समझ लो आपके लगभग फर्स्ट और सेकंड मिलाकर लगभग 1,41,000 बंदियों का टाइपिंग के लिए बुलाया है। और हो सकता है आपकी तीसरी लिस्ट भी सीआरपीएफ जल्दी जारी कर दे, क्योंकि मैं 6 दिसंबर को चंदौली में टाइपिंग टेस्ट दे चुका हूं, जिसमें 420 कैंडिडेट में से सिर्फ वहां पर 96 कैंडिडेट पहुंचे थे। 96 में से सिर्फ 50 बंदों में से बैच बनने थे 50-50 के, तो 3 कैंडिडेट ने पास किया था। तो मान सकते हो कि 1000 कैंडिडेटों में से सिर्फ 10 कैंडिडेट पास की है टाइपिंग। तो सेलेक्ट कितने हुए थे? 67,000। 67,000 में से कितने, अगर इसका 1% निकालेंगे तो 670 कैंडिडेटों ने आपकी टाइपिंग पास की। इसके बाद आपका पीएचडी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल हुआ तो 70 बंदे उसमें कट जाएंगे। तो आपके 600 बंदे 67,000 में से सेलेक्ट हो गए। और उसके बाद हमारी वैकेंसी है 1300 प्लस कुछ, तो आपकी वैकेंसी खाली रह गई 700। तो सीआरपीएफ ने सेकंड लिस्ट इसलिए जारी की है क्योंकि वैकेंसी रह रही थी खाली। अब आपकी सेकंड लिस्ट में से भी लगभग इतने बंदे सेलेक्ट होंगे, तो हमारी लगभग 100-150 वैकेंसी और खाली रहेंगी और 200-300 और खाली रहेंगी। तो थर्ड लिस्ट भी आने के पूरे चांस हैं। आप भाई टाइपिंग छोड़ा मत करिए, टाइपिंग कंटिन्यू। अगर आपका कोई पेपर नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आप डेली लगभग आधा घंटा टाइपिंग डेली करिए। और आप रिटन की तैयारी, जब तक आप रिटन निकाल लेते हो, अगर टाइपिंग नहीं लिखती तो बहुत दिक्कत होती है। देखिए, मैं टाइपिंग में फेल हुआ था। एक्यूरेसी मेरी यहाँ 91-92% लिख रही थी। वहाँ एक्यूरेसी, वहाँ पर तुरंत की तुरंत आपका रिजल्ट डिस्प्ले पर दिख जाता है, समझ गए ना। तुरंत की तुरंत आपका शो होने लग जाएगा रिजल्ट कि आपने कितनी वर्ड टाइप किए, कितने आपके रॉन्ग हैं, कितने रॉन्ग आपके माप हैं, सब दिखाएगा डिस्प्ले पर, कंप्यूटर की पे, सिस्टम की पे, जो भी है वहाँ पर सब दिखाएगा। और क्वालिफाई डिसक्वालीफाई भी वहीं पे शो करेगा, तो आपको तुरंत मालूम पड़ जाती है। और टाइम फाइम सब चलता है, कीबोर्ड भी आपका बढ़िया मिलेगा। आपको ना एंटर दबाने की ज़रूरत है, एंटर भी नहीं दबानी, बस आपको टाइप करना है, कैपिटल और स्मॉल ये देखना, शिफ्ट बाई, बस। उनका खुद का सॉफ्टवेयर है सीआरपीएफ का, उस पर टाइप करना है, आपको पेज दे दिया जाएगा। पेज में बस यही था कि मैं किस कारण पेज में जो पैसेज था वो बिल्कुल साफ नहीं था। ई और सी में फ़र्क नहीं मालूम पड़ रहा था। ई और सी वहाँ पर थी ऐसे, इस टाइम में सी भी और ई भी, थोड़ा ई में ने थोड़ा सा, और इस वाले पॉइंट में, ये वाला पॉइंट जो होता है, इसमें दिक्कत हो रही थी। इसके मैटर बिल्कुल साफ नहीं था। बट अगर स्पीड बढ़िया होगी, वो 10 रॉन्ग, अगर आपका 1 रॉन्ग है, 10 करेक्ट आपके कट जाएंगे, उससे पास हो सकते हो। अगर मैटर साफ है, आपकी टाइपिंग ठीक ठाक है, तो आप आराम से क्लियर कर दोगे। यही था मेरा बताना। थर्ड लिस्ट आएगी और आप टाइपिंग की तैयारी करते रहें, कंटिन्यू बना के रहेंगे। क्लर्क की हमेशा वैकेंसी आती रहती हैं, राज्य में भी, सेंटर में भी, आईटीबीपी में, सीआरपीएफ में, सीआईएसएफ में, एसएसबी में। तो टाइपिंग कंटिन्यू रखें, टाइपिंग हमेशा काम आती है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।